Now, formally, I welcome all of you. Oh, before we proceed, I would like to share with Vanna ma'am that today most of the faculty member and student are joining from RNTU. तो हमारे अलग अलग डिपार्टमेंट के जो डीन है, जो हेड ऑफ द डिपार्टमेंट है, वो लोग भी आज प्रेजेंट हैं, बिकॉज वी नो द इम्पोर्टेंस ऑफ द टॉपिक एंड द टॉपिक विच यू आर गोइंग टू कवर. तो दैट वाई एवरीबॉडी इज हेयर. एंड आप क्योंकि इतने टाइम से यहाँ पे हैं, AIET के अर्थ इनोवेशन एम्बेसडर हैं और काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं, और इट वुड बी ग्रेट फॉर ऑल ऑफ अस टू लर्न फ्रॉम यू एंड योर एक्सपीरियंस एंड टू नो द प्रोसेस ऑफ बिकमिंग एन इनोवेशन एम्बेसडर फॉर द कैंपस. तो आई वेलकम यू ऑन बिहाफ ऑफ RNTU फैमिली थैंक यू सो मच। स्टूडेंट एंड फैकल्टी मेंबर. लेट मी ब्रीफ अबाउट वन्ना शर्मा जी. वो इनके बारे में ज्यादा कुछ बोला नहीं जा सकता, क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं ना, ये इतना कुछ अचीव कर लेते हैं कि आप उनके बारे में बताएंगे तो टाइम कम पहुंच जाएगा. तो वैसे ही कुछ वन्ना जी ने किया हुआ है. एज ऑफ नाउ शी इज द इनोवेशन एल प्रेसिडेंट स्टेट एक्वापोलिक इंस्टीट्यूट इंदौर. और पिछले 5 साल जब तक मैं जानता हूँ वन्ना जी को, ये काफी बच्चों को मेंटर कर चुकी हैं और इनोवेशन में काफी काम किया हुआ है. इन्हीं की लीडरशिप में हम देखते हैं इंडिया के जो टॉप 10 इंस्टीट्यूट आते हैं MHRD के रैंकिंग में, इनोवेशन में, वो एक इनका इंस्टीट्यूट होता है. और ये पिछले 4-5 साल ट्रेंड है. तो इनके बारे में ज्यादा मैं नहीं बताऊंगा, आप ये खुद बताएंगे ये जर्नी उन्होंने कैसे शुरू की और आगे इनका क्या प्लान है और क्या बेनिफिट इनको होते हैं. बिकॉज बीइंग अ टीचर, बीइंग अ स्टूडेंट, हमें लगता है ये कुछ एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, बट ये है नहीं. वन्ना मैम ज्यादा बेटर बता पाएंगे. ओ नाउ आई हैंड इट ओवर टू वन्ना मैम. So thank you so much, sir. You have set a very high expectation, and I'll definitely try to deliver whatever I have learned in this entire tenure. And I want to tell everyone that I and Deepak sir got connected through National Entrepreneurship Network, that is through Vadhwani Foundation, and so our vision are same. And we are working to build the ecosystem, and similarly RNTU is also working for the same. So I am very glad to be part of this. I am very glad that you invited, you thought of that I can do justice with the topic. So thank you everyone, thank you so much. So before beginning, I want to tell everyone why we all are here. That is the real important thing before starting. So innovation ambassador training, it's a badge which is given by AICT to the people who are working into innovation and entrepreneurship domain in country. Now for that, there is a process, like we always have, like we if we want to get an affiliation from AICT, so we have to do the registration, we have to complete the formalities. So it is something like that. But in that, the major important part is when government becomes serious, everyone becomes serious. We know the times, Deepak sir even also will agree that past 10 years were very difficult for entrepreneurship and innovation to make people understand. Now everyone is talking about entrepreneurship, now everyone is talking about innovation. But if I remember the time 7 years, 5 years back, it was like very difficult to make people understand what is entrepreneurship, what is innovation. Even there was a time when we asked a faculty nomination from Department for Entrepreneurship and Innovation, the department heads used to assign the faculty who are doing nothing in the department. And even in students, it is like something that if we want a leader for entrepreneurship, then let us nominate the student who is doing nothing in the department. But now time has changed. It has changed completely. It is not like that now. It's simply that now government is serious. And when government is serious, that when Ministry of Education is serious, when AICT is serious, of course, colleges have to be very much serious about it. Now directors, principals, everyone is taking interest in building that ecosystem. So we are, this time, we are sitting in a very good scenario where everyone is working towards it. Our respected Prime Minister Modi ji, he has started this Startup India campaign, and he is putting a lot of effort along with a team of AICT. AICT is having a separate innovation cell, and this happened first time.
So in that innovation cell only, they have created few initiatives, and innovation ambassador is one of them. So we are here to make everyone understand the importance of being an innovation ambassador, the benefits we as a faculty and even students can receive being a part of this innovation ambassador training program and being an innovation ambassador for their own campus. And you do not become innovation ambassador only for your campus, you become innovation ambassador for the entire country. Because your database, because your contact details, your credentials, everything is visible on MIC portal. So, oh, okay, sure. So I'll try to make it bilingual. Thank you for reminding me. So innovation ambassador ka importance kya hota hai, hum aaj wo samjhenge. Ministry of Education have started a campaign. और उसमें उन्होंने एंटरप्रेन्योरशिप और इनोवेशन के ऊपर बहुत सारी ट्रेनिंग्स प्लान की है. अगर आपके पास आइडिया नहीं है, अगर आप सिर्फ एंटरप्रेन्योरशिप को समझना चाहते हो, दे हैव प्लान द ट्रेनिंग. उन्होंने इतना अच्छे से ट्रेनिंग प्लान की है, आपको आइडिया, दे विल टेक यू फ्रॉम आइडिया. आप आइडिया जनरेट कर सकते हो, आप प्रोटोटाइप बिल्ड कर सकते हो, आप बिजनेस मॉडल समझ सकते हो. इवन आपको एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में ई भी नहीं मालूम है, बट दैट इज द प्लेस वेयर everyone will understand. So we are going, I'll take you to this journey. Main aapko koshish karungi ki main aapko samjha paau. So I'll share my screen. Once my screen is visible, please do confirm me. So I have few things to show. My screen is visible? Yeah, it is visible. Yes, okay. Ma'am. Thank you so much. So I'll directly come to innovation. So can anyone from students can tell me what is innovation according to you? Aap innovation se kya samajhte ho? Then I'll start. Because R&T is already working, so I'll not spend more time on innovation and entrepreneurship talking about it, because your college is doing lot many things in this particular domain. But still, if anyone can answer. Sir, student have an option to unmute, or they'll be writing in the chat box? They can write in the chat box, because we have kept them on mute. Okay. Yeah. If anyone, otherwise I'll begin. Yeah, I think we can continue. Okay. Meanwhile, they will be writing. Yeah. Yeah. Sure. So, innovation is basically when you innovate something. Now, what is innovation? Innovation means either doing new out of existing thing. For an example, कोई existing idea है, कोई existing product है. आप उसमें कोई नया वैल्यू एडिशन कर देते हो, आप कोई वैल्यू ऐड करते हो, आप किसी प्रोसेस में इनोवेट कर देते हो, प्रोसेस को सिंपल बना देते हो, उसको हम इनोवेशन बोलते हैं. एंड पैरेलली इनोवेशन और एंटरप्रेन्योरशिप टर्म्स एक साथ यूज होती है हमेशा. सो एंटरप्रेन्योरशिप इज व्हेन यू मेक बिजनेस. आप किसी आइडिया को जनरेट करते हैं, आप उसको एक प्रोटोटाइप में कन्वर्ट करते हैं और आप उससे बिजनेस बनाते हैं. व्हेन यू मेक मनी आउट ऑफ इट, दैट इज बेसिकली एंटरप्रेन्योरशिप. नाउ मैं आपसे ये इसलिए बात कर रही हूं बिकॉज आई वॉन्ट टू मेक यू अंडरस्टैंड वन थिंग, दैट नाउ MHRD, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, गवर्नमेंट, एवरीवन इज टॉकिंग अबाउट इनोवेशन एंड एंटरप्रेन्योरशिप. ओपन देयर वेबसाइट mic.gov.in, यू विल फाइंड एवरीथिंग देयर. इट इज कंप्लीटली देयर. They have separate innovation cell. तो हमें सोचना चाहिए कि गवर्नमेंट इतना काम क्यों कर रहा है इसके ऊपर, सबका इतना फोकस क्यों है एंटरप्रेन्योरशिप एंड इनोवेशन के ऊपर, जस्ट बिकॉज ऑफ वन थिंग. बिकॉज वी ऑलवेज टॉक अबाउट द प्रॉब्लम. हमारी कंट्री में अनएम्प्लॉयमेंट है, हमारी कंट्री में पॉवर्टी है,
सो यू हैव टू स्टार्ट फ्रॉम योर ओन कंट्री. आपको ही आइडिएट करना पड़ेगा, आपको ही छोटी छोटी प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई करके सॉल्व करना पड़ेगा, एंड देन ओनली वी टुगेदर कैन सॉल्व दिस प्रॉब्लम. तब हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं. सो आई हैव वन वीडियो टू शो यू. मैं प्ले करने की कोशिश करूंगी. दिस इज, मैं ये आपको इसलिए दिखा रही हूँ क्योंकि दिस इज द एग्जैक्ट एग्जाम्पल ऑफ, ये सबसे अच्छा एग्जाम्पल है इनोवेशन एंड एंटरप्रेन्योरशिप का. दीपक सर, कैन यू प्लीज हेल्प मी इन प्लेइंग दिस वीडियो. मैं अगर लिंक चैट बॉक्स पे डाल दू तो. इट्स ऑफ यूट्यूब, इज इट पॉसिबल फ्रॉम योर साइड, बिकॉज आई एम फेसिंग सम ऑडियो प्रॉब्लम. दीपक सर, यूर ऑन म्यूट. Yeah, so I am playing the video. Let me know if you people can see this. Yeah, sure. Yeah. Is it visible? Yeah, it is visible. And audio, is it okay? It is not audible, sir. Sir, aap jab screen share karte na, to usme audio sharing ka bhi option aayega. You have to share the audio also. Ek minute. So meanwhile you are sharing the video, I want to tell students about, yeah. Hi, this is Shreyansh Bhandari here. I am 23 years old, CEO and co-founder at GreenSoul. It is audible now. I started GreenSoul back in December 2013. And this is a company which is into recycling of old shoes into new slippers, which are then being donated to people in need across India. We primarily donate these footwear to children, which are in the age group of 6 to 16 years. We have donated about 300 schools in all different villages, and these are primarily students who have to walk to schools from long distances. So as soon as we go to these villages, we have a talk with them. We tell them what is it about, why these footwear, importance of wearing them, where there's a whole team of volunteers, even the corporate who's sponsoring, they also join us at times. Then at places we also have medical camps where we check whether they have any footwear diseases before we actually hand out the footwear. This was around 2013. I was in second year of college, and being athletes, we were running at Priyadarshini Park, Mumbai, and we used to throw a lot of old shoes. And Ramesh had made the first prototypes of the footwear, of refurbishing into upcycled footwear. And that's when we met and started discussing of what can be the broader picture. So as we did a lot of research, we went and participated in business plan competitions. That's when we got the idea that this is actually a product which is solving a major requirement, like there are 1.5 billion people who don't have a pair of footwear as per WHO report, and about 350 million pairs go in landfills each year. So initially there were a lot of problems, like no technical expertise, no finance. We won a couple of business plan competitions. One was from IIT Bombay, which gave us around 3 lakh rupees, then some seed capital from friends and family. So in all, we had like 10 lakh rupees to start the company. We found out that there's a whole community of 2 lakh people within Mumbai itself where footwear are being manufactured. So we went there and we outsourced and got a few samples made. 2 years after that, we partnered with Ram Exports. So they have a huge facility here where we have a warehouse office. As soon as we started, we were running at Priyadarshini Park. So we put up a box right there where people could put their shoes. We used to personally collect them, take it to the refurbishing unit where the prototypes were being made, and made a few samples out of it. What happens is that as soon as the old shoes comes to the factory, it's disassembled. And then these are different shoes coming from different categories. So they have to be standardized, die cut, and then a separate upper is made and then it's put together. So collection happens pan India. It's made, recycled in Bombay and then distributed all across India. We have 40 corporates partnering with us. We also have footwear brands like Adidas, Skechers, who sponsor the recycling of these footwear. And they gave us about 200 rupees per pair. So every pair that is being recycled, it's being sponsored by a corporate or an individual. And if you go for the donation range where you want to buy a pair and then donate it to someone, that is 199 per pair. And then if you want to buy it for yourself and support the cause, that is from 600
till 1200. As of today, it's 62,000 pairs which have been recycled and donated. We have saved more than 2.5 lakh pounds of carbon emissions, and we've donated to more than 350 schools across 10 to 12 states in India. या बनना जी आ रही होती है आई थिंक शी लॉ इन बिटवीन लेट मी चेक विथ हर फोन लगा के देख लीजिए एक बार। हाँ वो बात हो गई है, वो ज्वाइन कर रही हैं। ठीक है ठीक। कोई टेक्निकल इश्यू था उनके मोबाइल में तो वो कनेक्ट हो गया था। प्लीज प्लीज कंटिन्यू। ज्वाइनिंग बैक। या तो मीनवाइल अगर बच्चों की कोई क्वेरी हो तो आप लोग चैट बॉक्स में डाल दीजिएगा, बिकॉज शी विल बी ज्वाइनिंग एंड देन शी विल बी कंटिन्यूइंग विद हर प्रेजेंटेशन. And at the end of the session, we can take the question if you have any queries. Am I audible, sir? Deepak sir? You are audible now. I apologize. I'm so sorry. I don't know how Wi-Fi got disconnected. I'm really sorry. No problem. So yeah. I'll continue with the story which we shared, that is about Green Soul. So these were the students, ye jo bacche hain, ye Jain College ke students hain.
मैं आपको उनका स्टोरी इसलिए दिखा रही हूँ क्योंकि ये कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं, ये बीबीए सेकेंड ईयर में थे. यहाँ हमारे पास ऑडियंस में फर्स्ट ईयर स्टूडेंट है, सेकेंड ईयर स्टूडेंट है, थर्ड ईयर स्टूडेंट है. आपको ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, देयर इज नो एज ऑफ स्टार्टिंग. ये स्टूडेंट बीबीए सेकेंड ईयर में थे, स्टार्टेड देयर कंपनी. हम जो कंपनी के ब्रांडेड शूज यूज करते हैं, वी थ्रो देम इन गार्बेज, हम उनको वेस्ट कर देते हैं, उनको फेंक देते हैं. इन्होंने उसका सोल यूज किया और उसका स्लीपर बनाया. एंड यू वोंट बिलीव, सचिन तेंदुलकर हैव डन अ डोनेशन टू देम, सौरभ गांगुली हैव डन अ डोनेशन टू देम, गौतम गंभीर हैव डन अ डोनेशन टू देम. सो अंडरस्टैंड, मनी इज नेवर अ प्रॉब्लम. हम हमेशा बोलते हैं हमारे पास आइडिया पर पैसा नहीं है स्टार्ट करने के लिए, तो मनी इज नेवर अ प्रॉब्लम, पैसा कभी भी प्रॉब्लम नहीं होता है. ये मैंने आपको इसलिए दिखाया है आपको इनोवेशन और एंटरप्रेन्योरशिप का डेफिनेशन दिखाने के लिए. इनोवेशन उन्होंने क्या किया, एक एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट को शू से स्लीपर बना दिया, और एंटरप्रेन्योरशिप वो उससे पैसा बना रहे हैं. उन्होंने एक ब्रांड स्टैब्लिश कर लिया है, एवरीवन नोज अबाउट दिस ब्रांड, सब जानते हैं अब इस ब्रांड के बारे में. ग्रीन सोल इज वेरी फेमस, आप इनके बारे में पढ़ सकते हो. वी इन्वाइटेड, हमने इनको एज अ स्पीकर इन्वाइट किया था, एंड ही इज इवन मेंटरिंग फ्यू ऑफ आवर स्टूडेंट. So understand why we are talking to this about this. Why? Because आपके पास अगर कोई भी आइडिया है, you can also do it. आप भी ऐसा कुछ जरूर कर सकते हो. And the best part is आपके पास faculties हैं, mentors हैं, innovation cell है आपके कॉलेज में, who are there to support you, जो आपको support करने के लिए ready है. Now I come to the important topic of today's, that is initiative by Ministry of Education. Ministry of Education जो department है उनके जो initiatives हैं, जिसमें से एक initiative है Innovation Ambassador. So I'll talk a little bit about the other initiatives. सिर्फ नाम के लिए I'll just tell their names. The first one is Institution Innovation Council, जिसके under में हम आज का session कर रहे हैं. सबसे पहले MHRD और AICT ने यही स्टार्ट किया था, बिकॉज दे ऑल्सो अंडरस्टूड, उनको भी समझ आ गया है अगर हमें कंट्री में चेंज लाना है, अगर हमें एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में बात करना है, तो सबसे पहले हमें स्टूडेंट और फैकल्टी, सबसे इंपॉर्टेंट, फैकल्टी को एंटरप्रेन्योरशिप में ट्रेन करना बहुत इंपॉर्टेंट है. बिकॉज वी एज अ फैकल्टी आर ट्रेनिंग सो मेनी स्टूडेंट, we as a faculty have lot of responsibility to teach these students. And even students ko bhi main ek baat batana chahti hu, hum campus placements bhi dekhte hain. So in campus placements also you won't believe, now the process have changed. Ab process change ho gaya hai. Pehle wo kya karte the, GDPI aapko written qualify karna hai. Aap The companies also want people with a out of the box thinking, creative thinking, innovative thinking. तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आप वो थिंकिंग डेवलप करें अपने अंदर. एंड दैट इज द रीजन AIC केम अप विद दिस थिंग, दैट इफ वी वांट टू रिड्यूस एम्प्लॉयमेंट, अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लम फ्रॉम अ कंट्री, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू ट्रेन फैकल्टी. सबसे पहले फैकल्टी को ट्रेन करो, फैकल्टी बच्चों को ट्रेन करेंगे, देन ओनली वी कैन रीच टू द नुक एंड कॉर्नर ऑफ द कंट्री, तब हम पूरी कंट्री में पहुंच सकते हैं. So they started Institution Innovation Council, which is already there in your college. It is basically to engage and inspire students about entrepreneurship and innovation. Then they started ARIA ranking. इन्होंने ARIA ranking start की. अब ARIA ranking कुछ time के बाद ऐसा होने वाला है कि even possibly NRF ranking and everything will get merged to ARIA ranking only. ARIA ranking में क्या होता है, वो college को innovation और entrepreneurship के basis पर ranking देते हैं कि आप किस rank पे आते हो. So, जैसे NIF rankings मिलती है हमको, वैसी ARIA ranking मिलती है. The third important, very important thing is Smart India Hackathon, जो which is also an initiative of MHRD only, उनका ही initiative है. Smart India Hackathon में क्या होता है, students participate to solve the real problem. Real problem मतलब उनके पास industry से problem आती है. For an example, one industry is facing air purification problem. हमारा एक स्टूडेंट है, उसने पार्टिसिपेट किया था इसमें, सो आई एम गिविंग यू दिस एग्जांपल, ही सॉल्व दिस प्रॉब्लम दैट देयर इज अ लॉट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड जनरेशन एंड देयर इज अ फिल्टर प्रॉब्लम इन देयर इंडस्ट्री, सो ही सॉल्व दैट प्रॉब्लम. सो इन स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन दे गिव यू रियल लाइफ प्रॉब्लम, आपको रियल इंडस्ट्री प्रॉब्लम्स मिलती है और आपको उस पर काम करना पड़ता है. तो जब आप रियल प्रॉब्लम्स पे काम करते हो एंड अगर आपका आइडिया सिलेक्ट हो जाता है, नहीं भी होता है, आप उसको फ्यूचर में भी कंटिन्यू कर सकते हो. और अगर आपका आइडिया सिलेक्ट हो जाता है, वो जो इंडस्ट्री है जिसका प्रॉब्लम आप सॉल्व कर रहे हो,
वो हेल्प करते हैं आपको टू फंड, पैसा देने के लिए और उस आइडिया को रियलिटी में कन्वर्ट करने के लिए. द अनदर वेरी इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव ऑफ एमएचआरडी इज एनआईएसपी. इन्होंने एक पॉलिसी निकाली है, नेशनल इनोवेशन स्टार्टअप पॉलिसी. ये पॉलिसी स्टूडेंट के बेनिफिट के लिए और फैकल्टी के बेनिफिट के लिए बनाई गई है. उन्होंने एक फ्रेमवर्क बना दिया है. अब सारे कॉलेजेस को अपने एनआईएसपी कोऑर्डिनेटर्स नॉमिनेट करने हैं. आप जब वो एनआईएसपी कोऑर्डिनेटर नॉमिनेट करते हो, जैसे आरएनटीयू से फॉर एन एग्जांपल एनआईएसपी के लिए कोई कोऑर्डिनेटर नॉमिनेट किया गया, उनका पूरा ट्रेनिंग होता है. फिर आप अपनी यूनिवर्सिटी के हिसाब से पॉलिसी डिजाइन करेंगे कि अगर आपका फैकल्टी कोई इनोवेट करता है, अगर आपका फैकल्टी कोई आइडिया लेकर आता है और वो एंटरप्रेन्योरशिप में जाना चाहता है, तो उनको कॉलेज से क्या क्या बेनिफिट मिलेंगे, उनको क्या एडवांटेज मिल सकते हैं, उनका लेक्चर लोड कितना होना चाहिए, उनको फाइनेंशियल बेनिफिट्स क्या मिल सकते हैं. सिमिलरली विद स्टूडेंट, कि स्टूडेंट को अटेंडेंस का प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए. दिस इज अ मेजर प्रॉब्लम स्टूडेंट फेस. अगर मेरे पास आइडिया है, मैं कॉलेज आके काम नहीं करना चाहता हूँ, तो वी ऑलवेज फेस दिस प्रॉब्लम अ लॉट. तो दिस प्रॉब्लम विल ऑल्सो गेट सॉल्व. तो ये एनआईएसपी पॉलिसी इज डिजाइंड इन सच अ वे विच इज इन फेवर ऑफ कॉलेज, यूनिवर्सिटी, AICTE, फैकल्टी, स्टूडेंट, एवरीवन. आप बस आइडिएट करो, आप उस आइडिया को कन्वर्ट करो, देन एवरीथिंग कम्स इन हैंड्स ऑफ कॉलेज. दे आर देयर टू हेल्प यू. सो possibly in the coming future you will also find your NISP policy. Now I'll come to the major important initiative, that is of Innovation Ambassador Initiative, which is started by AICTE. Isme wo kya karte hain Anna ma'am, just a minute, are you sharing the PPT also, because we can't see the PPT? No, I stopped sharing the PPT because it is having just a content. If required, I share with you, so you can even post it. Sure. If you want me, so I can share it also. Is it convenient? No problem. Yeah, I thought you are sharing, but we can't see it. For that, I thought to check. I'm not sharing now. So, in Innovation Ambassador, the major important part of Innovation Ambassador is आपके कॉलेज से आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है. इसका लिंक एंड एवरीथिंग कम्स फ्रॉम कॉलेज. आपके पास आएगा उसका लिंक, डिटेल्स, एवरीथिंग. इनोवेशन एम्बेसडर बनने के क्या क्या बेनिफिट्स? अगर फैकल्टी इनोवेशन एम्बेसडर बनते हैं, फर्स्ट आई टॉक अबाउट फैकल्टी, देन आई टॉक अबाउट स्टूडेंट. अगर फैकल्टी इनोवेशन एम्बेसडर बनते हैं, तो फैकल्टी की ट्रेनिंग होती है, वो ट्रेनिंग AICTE करता है. पूरे ट्रेनिंग सेशन फॉर्म में होता है. पहले ट्रेनिंग वो एम्बियंस पे इंफ्रास्ट्रक्चरल फिजिकल ट्रेनिंग होती थी, बट ड्यू टू दिस पैंडमिक दे केम अप विद अ सॉल्यूशन. और अब ट्रेनिंग ऑनलाइन मोड में भी होती है. सो देर आर फ्यू सेशंस विच आर देयर, और वो सेशंस की ट्रेनिंग होती है. पोस्ट दैट ट्रेनिंग, व्हेन यू अटेंड दैट पर्टिकुलर ट्रेनिंग, आपको इसलिए ट्रेन किया जाता है, जो आपको ट्रेनिंग दी जा रही है दैट यू विल डिलीवर टू योर स्टूडेंट्स, वो आप अपने स्टूडेंट्स में डिलीवर करेंगे. जैसे फॉर एन एग्जाम्पल, इन ट्रेनिंग दे विल टीच बिजनेस मॉडल कैनवस. सो यू हैव टू टीच योर स्टूडेंट्स बिजनेस मॉडल कैनवस. And it is not just about teaching, it is about mentoring your student. Agar koi bhi student, for an example, Deepak sir, Ronald sir, these are sitting in a incubation center. Law college mein koi student aata hai jiske paas idea hai, to wo directly incubation center nahi aayega. Wo sabse pehle kahan jayega? Apne department mein jayega. To uske department mein wo innovation ambassador agar hai, available hai, to the best part is unke paas wo trained faculty hai, who can guide them on ideation, who can guide them on business perspective, being a law faculty also. So I'll share you this, that we have lot many engineering faculties with us who are very good in entrepreneurship now, and they're inclined towards entrepreneurship. Why? Because government is giving lot of benefit. Matlab ab unka engineering ka load thoda kam hai, aur wo entrepreneurship, social entrepreneurship, innovation, is pe zyada kaam kar rahe hain. Because this is the truth, this is the fact, and this is the need of an hour. So we as a faculty, it is very important for each one of us from any domain we are, that at least we learn few good terminologies about it, at least we understand if any student is coming up with an idea, how to motivate them, how to inspire them, how to constantly support them.
एंड हाउ टू बी विद देम. आपको इनोवेशन एम्बेसडर बनाया जा रहा है, आपको AICTE से रिकॉग्निशन मिल रहा है, आपको सर्टिफिकेट मिलेगा, आपको बैच मिलेगा, आपका AICTE MHRD की वेबसाइट पे नेम विजिबल है, एनीवन कैन कनेक्ट यू, सो योर प्रोफाइल इज आल्सो एनहांसिंग. एनी स्टूडेंट कैन कनेक्ट यू फ्रॉम एनीवेयर कंट्री कैन कनेक्ट यू. It's like we all are working to build an ecosystem. So these are the benefits for faculty for being an entrepreneurship innovation ambassador. And a very important benefit what I realized in my entire tenure of being an innovator, वो क्या है, सेशन करना है, अबाउट एनी सेशन. अगर आपको मेंटरिंग सपोर्ट चाहिए, इवन फंडिंग के लिए भी वो फंड नहीं देते, लेकिन दे एटलीस्ट शो यू द पाथ कि आप यहाँ पर अप्लाई कर दो, आप अपने बच्चे को बोलो यहाँ पर अप्लाई कर दे, इस कॉम्पिटिशन में पार्टिसिपेट करे. सो यू बिल्ड अ कनेक्ट एंड दे रिकॉग्नाइजेज यू, दे नो यू. दैट इज रियली वेरी इंपॉर्टेंट. एंड टॉक अबाउट कॉलेज, इन कॉलेज ऑल्सो कॉलेज में क्या होता है, अगर हम कॉलेज में ऐसा करते हैं, हमारे कॉलेज में भी हमको बहुत रिकॉग्निशन मिलता है. सो दैट इज रियली वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. Now I'll come to this. This is all about faculty. I being a faculty, I being an innovation ambassador, I am experiencing it. It is a wonderful journey, and we grow together. हम खुद बहुत grow करते हैं, हमको खुद बहुत growth मिलती है. So it is very important if we can become an innovation ambassador, and it is not difficult. It's really not difficult. Only point is a passion and an inclination is required. That's it. So this is all about faculty. If any faculty have any query, can write in the chat box. I'm here to take the questions. Meanwhile, I'll proceed with students part. So if any student is an innovation ambassador, so you become a leader for your own campus. आप अपने कॉलेज के लीडर बन जाते हो, आप अपने कॉलेज के इनोवेशन एम्बेसडर बन जाते हो, आप अपने कॉलेज में एंटरप्रेन्योरशिप और इनोवेशन की बात करते हो. अगर किसी कॉलेज को, एक स्टूडेंट को AICTE से MHRD से कनेक्ट करना है तो आपको करेंगे. आपका भी डेटाबेस MIC की वेबसाइट पर अवेलेबल होता है. इफ फॉर एन एग्जांपल तमिलनाडु का कोई कॉलेज है और उसको एक स्टूडेंट इनोवेशन एम्बेसडर का सेशन करवाना है, तो वो कहाँ से डेटा उठाएगा, वो वहां से डेटा लेगा और वो क्रेडेंशियल्स चेक करेगा. अगर आपका क्रेडेंशियल स्ट्रांग है, अगर आप एंटरप्रेन्योरशिप इनोवेशन में काम कर रहे हैं, अपने कॉलेज में काम कर रहे हैं, एक्टिविटीज कराते हैं अपने स्टूडेंट्स के लिए, उनको इंस्पायर करते हैं, उनको मोटिवेट करते हैं, वर्कशॉप्स ऑर्गेनाइज कराते हैं, आपने कुछ नहीं एक स्पीकर सेशन भी कराया है ना, दैट एड अ वैल्यू, दैट रियली एड अ वैल्यू टू यू. सो फॉर स्टूडेंट इट इज वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. एंड सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग, MHRD एक कॉन्टेस्ट करता है, इनोवेशन कॉन्टेस्ट. इनोवेशन कॉन्टेस्ट में आपको आइडिया सबमिट करना है, आइडिया के बाद प्रोटोटाइप तक वो आपको मेंटरिंग के फॉर्म में, मेंटरिंग की हेल्प से लेकर जाते हैं. प्रोटोटाइप के बाद आपकी मेंटरिंग होती है, मतलब ऐसा नहीं है, वो ऐसा कॉन्टेस्ट नहीं होता कि बस आपने आइडिया सबमिट किया और आपको प्राइज मनी मिल गया. नो, इट इज नॉट लाइक दैट. अगर आपका आइडिया अच्छा नहीं है वो भी रिफाइन किया जाएगा. आपको एक्सटर्नल मेंटर्स मिलेंगे जो सपोर्ट करेंगे, जो AICTE देता है. अब ये मेंटर्स कौन होते हैं, ये इनोवेशन एम्बेसडर्स होते हैं. फैकल्टी इनोवेशन एम्बेसडर्स भी होते हैं, स्टूडेंट इनोवेशन एम्बेसडर्स भी होते हैं. सो अंडरस्टैंड, इट्स अ सर्कल, एवरीवन इज हेल्पिंग ईच अदर, यू आर लर्निंग फ्रॉम ईच अदर, यू आर हेल्पिंग ईच अदर. और इनोवेशन कॉन्टेस्ट में आपके प्रोटोटाइप को प्रोडक्ट में कन्वर्ट करने के लिए पूरा पैसा MHRD देती है. One of our student, he was the winner of this innovation contest. He received a fund, a grant of 15 lakh rupees. उसको 15 लाख रुपए मिला है government से अपने product को develop करने के लिए. And he started building a product. Noborvis नाम का product है, आप इसको search कर सकते हो. They are in process of manufacturing product. Prototype is tested. It is tested now. Soon it will be there in the market. So understand what I said, money is not a problem. Green Soul की story हमने देखी, उसमें हमने क्या identify किया, money is not a problem. उन्होंने भी क्या किया, B plan competitions में participate किया और B plan competition participate करके उन्होंने पैसा इकट्ठा किया. So
दिस इज द वे. और आपको कितना रिकॉग्निशन अपने कैंपस पे मिल रहा है, आपको कितना रिकॉग्निशन गवर्नमेंट पर मिल रहा है आपको, एंड यू नेवर नो. सी नाउ नेटवर्क इज अ नेटवर्क. आप कितना स्ट्रॉन्ग नेटवर्क बिल्ड कर लेते हो, दैट विल रियली हेल्प यू. अगर आप फ्यूचर में एंटरप्रेन्योरशिप में नहीं भी रहना चाहते हो, यू डोंट हैव टू, ये मैं स्टूडेंट के लिए बात करती हूँ, यू डोंट हैव टू स्ट्रगल फॉर अ जॉब. देन आपको जॉब के लिए बिल्कुल भी स्ट्रगल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी. व्हाई? बिकॉज यू हैव दैट मेटल इन यू, क्योंकि आपने इतना काम कर लिया है. दैट इज द रीजन. सो दीज आर द बेनिफिट्स ऑफ बीइंग एन इनोवेशन एम्बेसडर. इनोवेशन एम्बेसडर के नॉमिनेशन के लिए हमेशा एक AICT की तरफ से नॉमिनेशन मेल आता है. और मैं चैट बॉक्स में, दीपक सर, शुड आई राइट द वेबसाइट इन द चैट बॉक्स? या श्योर. सो आई विल राइट इट हियर. आप इस वेबसाइट पे जाएंगे, वहां पे ऑलरेडी एक टैब अवेलेबल है इनोवेशन एम्बेसडर का. क्लिक ऑन दैट, रीड अबाउट इट. यू कैन नॉमिनेट, आप अपने आप को नॉमिनेट भी कर सकते हैं वहां पर जाके. इवन आई विल रिसीव. दीपक सर, आई वॉज सेइंग टू यू ना कि हमारे पास एक मेल आता है. सो यस्टरडे ओनली आई हैव रिसीव्ड अ मेल फ्रॉम देम. सो आई विल शेयर दैट मेल ऑल्सो विथ यू. सो your faculty can sign up there and your students can sign up there for being an innovation ambassador. Then they will schedule. फिर वो लोग क्या करते हैं, they plan a training. Zone wise training होता है. तो जब भी हमारा central zone का training होगा ना, then all the registered people will be invited in that. Great. Yeah. So I hope I could clarify the benefits of being an innovation ambassador, which is really very important. Innovation ambassadors are working like other faculties, but only they are working to handhold students with idea, to motivate, inspire student. And I really want to give one message to all the faculty. We play very important role in the life of student. We really play a very important role. Hamara bahut bahut important role hota hai. Hum apne student ka pura career design karte hain baith ke. तो अगर कोई स्टूडेंट के पास आइडिया है और उसको प्रॉपर मेंटरिंग नहीं मिल पा रहा है और वो अपना आइडिया को छोड़ देता है आज और वो जॉब करने लगता है और 10 साल बाद उसको रियलाइज होगा ना कि मुझे तब काम करना चाहिए था ना, तो वहां हमारा बहुत बड़ा ड्रॉबैक होगा. मतलब हम उस स्टूडेंट को इंस्पायर और मोटिवेट नहीं कर पाए उस वक्त जो वो 10 साल पहले कर सकता था. सो it's really our request. Why? Because we are working in this ecosystem, we together are working in this ecosystem, and we all together can bring a change. One single person can't do anything, we together can bring really a change. And students, this is for students also. You are having a very good campus, very good facilities in your college. Please utilize it at the best. Jitna use kar sakte ho na usko use karo, क्योंकि आपके पास सब कुछ है. देर आर, मतलब हम जब स्टूडेंट्स थे ना, हमको ऐसा कुछ भी नहीं मिलता था. वी स्टडीड इन अ कॉलेज एंड वी नेवर गॉट दिस. हमको ये सब कुछ नहीं मिला. सो यू पीपल आर वेरी लकी दैट यू आर गेटिंग ऑल दिस. सो टेक अ बेस्ट यूज ऑफ इट. सो आई एम ओपन टू क्वेश्चन दीपक सर. इफ स्टूडेंट्स हैव एनी क्वेरी, एनी क्वेश्चंस वी कैन टेक. इफ फैकल्टी हैव एनी, या इफ एनीवन हैव एनी क्वेरी, सो प्लीज राइट इन द चैट बॉक्स. And we will be happy to tag. और फैकल्टीज के लिए मैं एक बार बोलना चाहूंगा, जैसा कि वंदना मैम ने भी अभी बताया कि बहुत एडवांटेज होता है बीइंग अ फैकल्टी एंड इनोवेशन एम्बेसडर. और आज अगर एक्रोपोलिस इंस्टीट्यूट में आई बिलीव कितनी 100 से ज्यादा फैकल्टीज होंगी मैम आपके यहाँ. बट पीपल नो यू बिकॉज यू आर इन टू द इनोवेशन एंड लीडिंग द इनोवेशन एल. बाकी फैकल्टीज को शायद मैं भी नहीं जानता हूँ, जबकि मैं तो 15-20 बार आपके यहाँ विजिट कर चुका हूँ. आप के इंस्टीट्यूट के साथ मेरा MOU था, हम इतना काम कर चुके हैं. बट मैं भी हमने साथ में, लेकिन ये एक एडवांटेज है जो आपने नेटवर्क की बात अभी बोली वंदना मैम ने, कि आपका नेटवर्क जो है वो आपकी नेटवर्थ हो जाता है. वो तभी बनता है जब आप इनिशिएटिव लेते हैं और आप काम करना शुरू करते हैं. जितना ज्यादा आप बच्चों को हेल्प करेंगे, बच्चे आपके बारे में बात करेंगे, आपको आपके साथ काम करना चाहेंगे, वो एक अलग ही वैल्यू देता है आपको काम में. तो फैकल्टीज के लिए भी इट इज वेरी गुड अपॉर्चुनिटी. और मैम आज लिंक शेयर करेंगी, तो देन आई विल बी शेयरिंग द लिंक विद एवरीवन और दे कैन नॉमिनेट देम एल. सर, आई वांट टू शेयर वन थिंग विद फैकल्टी. हाँ, मैं एक चीज शेयर करना चाहती हूँ. I was an MBA faculty. When I started my career, I was an MBA faculty and I was teaching finance there. मैं finance पढ़ाती थी बच्चों को.
एंड आई कंप्लीटली स्विच माई डोमेन एंड नाउ आई ओनली टीच इनोवेशन एंड एंटरप्रेन्योरशिप. मुझे इसके अलावा कुछ भी पढ़ाना अच्छा ही नहीं लगता है. आई डोंट नो व्हाई. सो इट इज लाइक अ कंप्लीट ट्रांजिशन, कंप्लीट ट्रांसफॉर्मेशन. एंड we personally have grown a lot and hamare college mein bhi we have faculties from different department. hum unke liye FDPs karte hain, hum unko train karte hain. so I am alone not doing anything. we have a team jinko, but these people are engineers. wo engineering faculty hai, koi MBA faculty hai, koi undergraduate faculty hai, aur wo apne apne department mein they are leading their room. so means we alone are not doing, everyone together is doing. hum sab milke kar rahe hain. बस पॉइंट इज कि उनका भी इंक्लिनेशन है और बहुत रिकॉग्निशन है. स्टूडेंट्स रिकॉग्नाइज. आपको पता, मुझे अगर बच्चा नाम से नहीं जानता है ना, तो मुझे बच्चा ईडीसी से जानता है मेरे कॉलेज में. ये ईडीसी मैम जा रही है. सो इट इज लाइक समथिंग वेरी डिफरेंट थिंग. इट गिव्स AICT चेयरमैन सर, आई वॉन्ट टू शेयर दिस. मैंने अनिल सहस्त्रबुद्ध सर जी को इन्वाइट करने के लिए कॉल किया सर मोबाइल फोन पे. यू नो आई जस्ट सेड आई एम फ्रॉम एक्रोपोलिस, आई एम वंदना शर्मा एंड आई एम इनोवेशन एम्बेसडर. ही रिकॉग्नाइज्ड एट वंस एंड दैट्स लाइक अचीवमेंट. अगर AICT का चेयरमैन आपके कॉलेज को भी रिकॉग्नाइज कर रहा है तो भी बहुत बड़ी बात है. वो कॉलेज और कॉलेज की फैकल्टी को भी रिकॉग्नाइज कर रहा है, ये तो मतलब हमारे लिए बहुत ही बड़ी बात हो गई. सो वी इन्वाइटेड हिम. So these are the benefits faculties are having. मैं क्यों शेयर कर रही हूँ, बिकॉज मैं भी फैकल्टी थी. बट नाउ आई ट्रांसफर्ड माई एंटायर डोमेन टू एंटरप्रेन्योरशिप. इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग थिंग. Great. Oh, great to know about you, Vanna ma'am, your journey and your experience of being an innovation ambassador. Now I would request our president, IIE president, Anita Johri ma'am, to give a brief and give word of thanks. Thank you, Deepak sir. Before that, I'll proceed for this. There's one question in chat box. Exactly, the question is not clear, but the Deepak Kumar he has shared that I think Mushar ye janna chahte hain ki maine Nisbet ki ek training bhi li hai, बट मैं उसे यूटिलाइज नहीं कर पा रहा हूँ, क्योंकि अभी आपने ये बताया कि यू विल बी शेयरिंग अ लिंक जिसमें हम ये डाल सकते हैं. क्वेश्चन थोड़ा सा क्लियर नहीं है, बट एक क्वेश्चन मैम मेरा है आपसे बिफोर आई प्रोसीड फॉर द फॉर्मल वोट ऑफ थैंक्स. लाइक यू आर टॉकिंग अबाउट अ कॉलेज, कोइंसिडेंटली यू आर टीचिंग इन MBA, सो डू आई ऑल्सो टीच MBA एंड आई एम ऑल्सो टीचिंग MBA सिंस इट्स बीन आई थिंक अप्रोक्सीमेटली 20 ईयर्स नाउ. सो डेफिनेटली द मैनेजमेंट पर्सन एंड like those who are into the entrepreneurship, because that we have in our curriculum. For us, maybe it is easy to adopt, but we are in universe, like we are university. So herein, we get questions. I think last time when we interacted, Deepak sir was also there. So as you use the word prototype, so that may be possible for the engineering and the management students. I think on behalf of the other fraternity, like now presently I'm serving the humanities and liberal arts. And if you talk about law, if you talk about paramedical nursing, therein a lot of questions comes in, like how to proceed with innovation, first of all. And then if I don't have a kind of a prototype with me, however, like without product, you cannot proceed. But then how to handle that? Because the students are not getting into it, that ye entrepreneurship udyamita navinikaran innovation jise hum kehte hain, hamare liye kaise fit in baithta hai. Aur wahi jo hai wo ek backseat एक कम्युनिटी के लिए चली जाती है. सो हाउ यू विल सपोर्ट अस फॉर दैट, ओके, इट्स अ क्वेश्चन आई थिंक फ्रॉम ऑल ऑफ माइंड्स. नोबडी इज रेजिंग हियर, बट आई रोज इट बिकॉज़ आई थिंक लास्ट टाइम व्हेन वी एंड दीपक सर टुक अ मीटिंग, सो वहां पर ये क्वेश्चंस बहुत आते हैं कि एक लॉ का बच्चा पूछता है कि मैडम मेरे लिए उद्यमिता कैसे, एक पैरामेडिकल का बच्चा पूछता है. क्योंकि जो आपने अभी बोला कि इनोवेशन एम्बेसडर, एक कॉलेज में शायद एक या दो एम्बेसडर हो सकते हैं, जैसे हमारे यहाँ दीपक सर हैं या एम्बेसडर नहीं है बट दे आर वर्किंग लाइक दैट ओनली फर्नांडिस सर है, बट बच्चा वहां रीच नहीं करता. आपने बिल्कुल सही कहा, बच्चा डिपार्टमेंट आता है, डिपार्टमेंट में आता है, एक आइडिया लेकर आता है, बड़ा ही निसेंट आइडिया लेकर आता है. उसके लिए जो एम्बेसडर बनेगा वो भी, उसके पास भी वो क्रिएटिव माइंड होना चाहिए कि वो उसको सपोर्ट करे. बट जब उसको ये क्लैरिटी नहीं है कि मेरी फील्ड में, क्योंकि वो खुद तो एक टीचर है, आप इंस्टीट्यूट की बात करते हैं तो मैं एक टीचर हूँ, मैं उद्यमिता को समझ सकती हूँ, पर मैं उद्यमी हूँ नहीं और मैं क्रिएटिव भी बहुत कम हूँ. तो यहाँ पर थोड़ा सा आप अगर इनसाइट देंगे, सो दैट विल बी हेल्पफुल फॉर ऑल ऑफ अस. आई थिंक
Ma'am, it's a very, very interesting question, and I really want to take it because we are also having pharmacy department in our campus. Hamare paas bhi pharmacy hai, biotech hai, biochemistry hai. And how we started, this is not like in a one-day process. Ye one-day process nahi hai. We are working since last 4 or 5 years, and now we can see change. It is very difficult to make everyone understand ये कैसे काम करता है, but there is always a process. हमको क्या करना चाहिए, जो हम करते हैं, मैं वो आपके साथ शेयर करना चाहूंगी. अगर कोई फार्मेसी का बच्चा है और फार्मेसी के बच्चे को समझ नहीं आ रहा है, तो हम वहां पे क्या करते हैं, कोई फार्मेसी के फील्ड में जो इनोवेशन एंड एंटरप्रेन्योरशिप में काम कर रहे हैं ना, आप उनको बुलाइए और उनसे बोलिए इन बच्चों के लिए सेशन ले. बिकॉज यू एंड मी कैन नॉट कनेक्ट विथ फार्मेसी स्टूडेंट. They can connect with pharmacy student. That's the first thing. Law का कोई student है. Law में entrepreneurs बहुत सारे होते हैं. Ma'am, जो मतलब law is like a corporate lawyers. There are so many corporate lawyers. They are starting their own businesses. But people are inclined towards कि हम जाके job करें. आपको जाके क्यों job करना है when you start something of your own? When you have that caliber that you can start something of your own. There are so many firms which are running up. So you can open up with things. Now, the very interesting and important point is about faculty. You said faculty ka training hona bahut zaruri hai, ma'am. Her department mein ek faculty aapka aisa zarur hona chahiye, jisko aapne central level pe train kiya hai. Central level pe train kiya hai, matlab unka monthly ya quarterly ek FDP entrepreneurship. At least unko terminology samajh mein aana important hai. हमारे पास में भी, और मैम आपको पता है, हमारे लिए एंटरप्रेन्योरशिप इनोवेशन में स्कोप कम है एमबीए के लिए. इंजीनियरिंग, फार्मेसी, लॉ, इनके लिए स्कोप बहुत ज्यादा है. व्हाई? बिकॉज दे कैन इनोवेट. बिकॉज दे हैव टेक्निकल नॉलेज, दे कैन इनोवेट. एंड यू नो, इन कंट्री देर इज अ डर्थ ऑफ सच इनोवेटर्स. जो इंजीनियर्स हैं, ऐसे इनोवेटर्स है ही नहीं है. एंटरप्रेन्योरशिप में लोग काम ही नहीं कर रहे हैं. जो इंजीनियर्स भी हैं, जो लॉ में काम कर रहे हैं, जो फार्मेसी में काम कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि वो अपनी फील्ड में जाके जॉब करने लग जाते हैं. तो अगर हम ऐसे फैकल्टी को आगे लेकर आते हैं, तो हम वो फैकल्टी की भी ग्रोथ पे काम कर रहे हैं, और हम वो फैकल्टी अपने बच्चों के लिए रेडी कर रहे हैं. क्योंकि जब फैकल्टी समझेगा, तो फैकल्टी डिलीवर करेगा. 1% in the entire university or 4% in the entire university cannot build a ecosystem. Yes. It is very law ka bachcha apne law ki faculty ke paas jana pasand karega instead of aapke paas aana. Aap IAC president hai, instead of Deepak Motwani sir ke paas aana. Wo kahan jaye? To uske department mein ek faculty aisi zarur hona chahiye jiske paas wo bachcha jata hai, to wo first level of mentoring ho jaye aur fir wo bachcha haath se nahi chhoote. उस बच्चे को वो आपको या दीपक सर को हैंड ओवर कर दे कि इसको हमने फर्स्ट लेवल ऑफ ट्रेनिंग दे दी है, अब ये आपके हवाले. नाउ यू कैन कनेक्ट टू द एक्सटर्नल मेंटर्स. आप उनको एक्सटर्नल मेंटर्स के साथ कनेक्ट कर सकते हैं. सो वी टुक अराउंड, मैम, ये पूरा हमने इकोसिस्टम बनाने में 3 years ले लिए, बट नाउ वी कैन अश्योर इन एवरी डिपार्टमेंट वी हैव फैकल्टी हु नो इनोवेशन एंड ऑल एंटरप्रेन्योरशिप. जिनको इनोवेशन और एंटरप्रेन्योरशिप पता है, और हमारे उस बच्चे, उस डिपार्टमेंट के हर बच्चे को पता है कि हमको अगर इनोवेशन, आइडिया, एंटरप्रेन्योरशिप में काम करना है, तो हमको ये प्रोफेसर के पास जाना है. सो दिस इज हाउ वी सॉल्व दिस प्रॉब्लम. Fine, ma'am. Actually, like, yes, you are very rightly pointed out that. And before, like, AIC, in our university, we were having CIES, and that work was being taken care by, still they are the teachers, like one from engineering, one from management, and from other field. But IIC has again made it a comprehensive, like in IIC now we have teachers from all the disciplines, all the major HODs and other members are there. So that ecosystem is already being framed, but yes, it needs to be strengthened, I think. And with this innovation ambassador technique, that will be definitely strengthened. Ma'am, another a little bit offbeat question, but I think it is relevant to the present, because since you know a lot of things, one question is from Avinash Chauhan, student. He's from management. He's from BBA, and now he's on the verge of completion of it. And he is a very active social worker, you must say. Like, he's very active in NSS. But now, if he's planning to get into some kind of entrepreneurship in social work field, so how should he proceed about, actually, his question is that. So social entrepreneurship is raising a lot.
Yeah. So social, I'll talk a bit about social entrepreneurship. Social entrepreneurship is जब आप society के लिए कुछ करते हो और अपने लिए पैसा भी बनाते हो, उसको हम social entrepreneurship बोलते हैं. इसके लिए मैं एक example share करूँगी. Avinash is the name of the student with Avinash. Yeah. There is a girl Vanshika. She is again of Jehan College because we are so much connected. So recently we met her. हम अभी एक महीने पहले ही मेरी उससे virtual meeting हुई. मैम शी वॉज वर्किंग इन टू सोशल वर्क. वो सोशल वर्क में व्हेन शी वॉज 16 ईयर ओल्ड वो तब से काम कर रही है. शी केम अप विद आइडिया कि वो एक एजुटेक ऐप बनाना चाहती है स्लम एरियाज के लिए. फिर लॉकडाउन लग गया और उसका ये पूरा आइडिया फ्लॉप हो गया क्योंकि वो काम नहीं कर पाई स्लम एरियाज में जाके. शी केम अप विद आइडिया. उसने क्या आइडिया स्टार्ट किया कि अगर किसी घर में कोई 60+ 50+ लोग हैं, जैसे आप मैं हम वर्किंग वुमेन है, हम अपना काम कर रहे हैं, हम लेक्चर्स ले रहे हैं, पर हमारे घर में जो ग्रैंडमा है, जो मदर इन लॉ है, वो खाली पूरा टाइम है, जो ग्रैंडफादर है वो खाली पूरा टाइम है. तो उसने क्या किया, शी एसोसिएटेड विद द वॉलंटियर्स. उसने वॉलंटियर्स इकट्ठे किए, 15 वॉलंटियर्स फ्रॉम एंटायर नेशन. वो वॉलंटियर्स ने अपने इंस्टाग्राम पे पोस्ट किया है कि अगर आप अपने ग्रैंडफादर ग्रैंडमदर को अच्छा टाइम देना चाहते हो सो प्लीज रजिस्टर. तो रजिस्ट्रेशन किसने किया, उनके बच्चों ने रजिस्ट्रेशन किया, या तो सन ने या नीज ने, किसी ने भी रजिस्ट्रेशन किया. या इन्होंने कॉलिंग की सबको और सबको इन्होंने फर्स्ट बैच बनाया 30 स्टूडेंट्स का. और इन्होंने बोला कि आपको अपने ग्रैंड मदर ग्रैंड फादर को लैपटॉप के सामने आधा एक घंटा बिठाना है. एंड यू वोंट बिलीव दैट मॉडल वाज सो सक्सेसफुल. दे डिजाइन द करिकुलम. कभी हम अंताक्षरी खिला रहे हैं. वी हैव अ टेस्टिमोनियल. हमने टेस्टिमोनियल देखे. पीपल वर सो हैप्पी. वो बोलते हैं हमको ऐसा लगता है हमको 4 बजे स्कूल जाना है और वंशिका हमारी टीचर है और हम तैयार होके बैठते थे. एंड देवर वन लेडी शी वॉज नॉट रिकवरिंग विथ कोविड एंड डॉक्टर सेड कि शी रिकवर्ड इन 15 डेज विथ कोविड. एंड सो नाउ शी इज चार्जिंग. पहले उसने फ्री ऑफ कॉस्ट किया, अब हर स्टूडेंट से वो 2000 रुपए ले रही है. लोग हंस के दे रहे हैं क्योंकि उसने अपना मॉडल प्रूफ कर दिया. दिस इज सोशल एंटरप्रेन्योरशिप. सो यू आर डूइंग सोशल वर्क. पहली बार आप कुछ नया करके दे रहे हो, देन यू आर मेकिंग मनी आउट ऑफ इट. उसने अपना सस्टेनेबिलिटी मॉडल बना लिया है. एंड शी इज जस्ट 17. अभी वो 17 इयर्स की है. अगर ये 5 साल भी चला लेती है और वो किसी को बेच भी देती है ना, शी मेड अ मनी आउट ऑफ इट. शी फुलफिल्ड हर ड्रीम ऑल्सो. सब कुछ कर लिया. एंड मैम शी इज गेटिंग वेरी गुड ऑफर्स फ्रॉम लॉट ऑफ कंपनीज टू गेट एसोसिएटेड फॉर फंडिंग. उसने सबके लिए मना कर दिया है कि नहीं, ये मेरा आइडिया है, मैं भी उस पर काम करना चाहती हूँ. सो आई होप अविनाश यू गॉट आइडिया दैट इफ यू वॉन्ट टू सॉल्व. Definitely, ma'am, because yes, like it, in this way, you definitely hit on this, that whatever we have, like whatever we have with us, whatever problems we are looking for in our society, and if we are taking that problem and making the sustainability out of it. So I think we have a little bit of time positive. Deepak sir, very quickly, I'll be taking the question of our convener of IIC, because that I cannot avoid. And that is a very important question I think Deepti madam has raised, that and it is a question for all. Little bit input, ma'am, that how can we change the mindset of the students? We are working hard, me and other my teachers, continuously working hard. Half of the way we are successful, but still one quick tip from your side, how to change the mindset of the students and for the teachers as well, those who are not really taking the entrepreneurship the way they should. So just quick input from your side. So ma'am, I want to share one thing, that credibility change mindset always. Agar aap kisi bhi cheez ka credibility prove kar dete ho na, to bacche ko bhi ek motivation milta hai ki ha, agar ye kar sakta hai na to shayad main bhi kar sakta hu. I am sure 100% we cannot do it, but if we are bringing a change of 2% also, ना, मतलब I believe अगर हमने 2 startup भी निकाल दिए ना हर साल, तो for our college I'm talking about, although you are having an incubation center, तो आपका number थोड़ा बड़ा है. So we are happy with depends, 2 startups. Here the quality matters, not the quantity. So we are happy with 2-3 also. लेकिन हम क्या करते हैं फिर मैम, वो स्टूडेंट, मतलब वी हैव अ स्टूडेंट जिनका स्टार्टअप है, 10-10 साल पहले स्टार्ट किया है, वो आज भी हमसे कनेक्टेड है, हम उनको स्पीकर बना के बुलाते हैं. Now understand, ma'am, अगर उनका सीनियर बात कर रहा है और वो बोल रहा है कि मैंने ये किया है, ऐसे ऐसे किया है, इट विल डेफिनेटली इम्पैक्ट. आप किसी भी बड़े स्पीकर को बुला लीजिए, लेकिन आप अगर एलुमनाई को बुलाएंगे ना, उसका इम्पैक्ट ही बहुत अलग है. एंड दिस वी हैव सीन, मतलब वी एक्सपीरियंस्ड इट, वी हैव सीन इट. वी हैव वन ऑफ द स्टूडेंट वॉर्म्स कार्ड स्टार्ट किया है, उसने ये
AIC में पार्टिसिपेट भी किया था. वी इनवाइटेड हिम एंड यू वोंट बिलीव मैम, अराउंड इन वन डे फ्रॉम एक्रोपोलिस ही गॉट 50 plus LinkedIn रिक्वेस्ट फ्रॉम स्टूडेंट. मतलब स्टूडेंट का इंक्लिनेशन तो आता है, इंटरेस्ट आता है, वो रिस्पॉन्स दिख रहा है. सो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. फिर हमें अप्रिशिएट करना बहुत इंपॉर्टेंट है. जैसे अगर वी डू सम स्मॉल स्मॉल कॉन्टेस्ट, आइडिया कॉन्टेस्ट हम कर लेते हैं, तो आइडिया कॉन्टेस्ट पे अगर कोई 3 टॉप विनर्स हैं, उनको हमने रिकॉग्नाइज कर दिया और उनको हमने अपने आपने अपने हाथ में पकड़ लिया कि ये आइडिया को तो बेटा तुमको कन्वर्ट करना है, देन इट वर्क, इट रियली वर्क. मेनी टाइम्स इट हैपन, एक फेज आता है बच्चों की लाइफ में जब वो बहुत इनसिक्योर फील करते हैं कि वेदर वील गेट एस्टैब्लिश और नॉट, देयर वी प्ले अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल. वी आर मेंटर्स, उनको आके हमसे अपना प्रॉब्लम शेयर करना चाहिए. मतलब टाइम्स आर गॉन व्हेन वी आर स्ट्रिक्टली टीचिंग इन द क्लास, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट स्टूडेंट शुड कम एंड शेयर देयर प्रॉब्लम्स विद अस. व्हेन दे विल टॉक ना, वी विल बी एबल टू कन्विंस देम, वी विल बी एबल टू ओरिएंट देम. क्योंकि एक फेज जरूर आता है लाइफ में जब वो बहुत कंफ्यूज होते हैं. And this I have seen in each and every student of mine, hamesha. So there we play a very important role.